अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बना रहे हैं ज़बरदस्त होटल जैसा कुना गोश्त। अगर आपको भी इसी तरह होटल जैसा कुना गोश्त चाहिए तो ये रेसिपी आपके लिए है। आखिर तक आपने ज़रूर देखना है, वीडियो बिल्कुल स्किप नहीं करनी। बहुत आसान रेसिपी आपको देता हूँ, जल्दी भी होती है, आपकी टाइम की भी बचत करता हूँ। चलो इसको बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले आपने कोई मिट्टी की या कोई भी हांडी ले ले, कोई इशू नहीं है। इसमें जो कुकिंग है आपने डालना है वो थोड़ा सा एक्स्ट्रा डालना है, कंजूसी नहीं करनी। इसमें बाद में थोड़ा निकालेंगे, आपको बताऊंगा क्यों ज़्यादा डालना है। इसके बाद मैंने तकरीबन 4 अदद दरमियाने प्याज ले लिए हैं। प्याज को सिर्फ आपने सोते करना है, ज़्यादा प्याज आपने पकाना नहीं है। देख सकते हैं। इसके बाद इसमें साथ ही 1 चम्मच मैंने लहसुन अदरक, क्योंकि मैं मिक्स डाल रहा हूँ, आपने 1 चम्मच लहसुन 1 चम्मच अदरक डालना है। 1 किलो मुर्गी की रेसिपी दे रहा हूँ, ये इतना इसका जायका लाजवाब है, जितनी तारीफ़ करें कम है। 1 केजी इसमें चिकन डाल देंगे। अच्छे से मैंने वॉश कर दिया था। पीस थोड़े से आपने बड़े रखने हैं, मैंने अक्सर लेग पीस लिए हैं, मैंने आगे वाला हिस्सा नहीं लिया, चेस्ट नहीं लिए। देख सकते हैं। इसकी आपने भुनाई करनी है अच्छे से। इसमें मैंने कुन्ना गोश्त मसाला लिया था, इसके बाद मैंने तकरीबन आधा पैकेट इसमें ऐड कर दिया है। अगर आपको ज़्यादा स्पाइसी चाहिए तो आप पूरा पैकेट भी डाल सकते हैं। साथ में घर वाले मसाले भी आमतौर पे जो इस्तेमाल करते हैं वो भी ऐड कर सकते हैं, इससे तीखा चाहिए तो। मुझे तीखा नहीं चाहिए, नॉर्मल चाहिए थोड़ा सा, इसीलिए मैं आधा पैकेट डाल रहा हूँ। इसको देख सकते हैं। 1 कप फिर मैंने इसमें दही डाल दिया। वज़न का हिसाब लगाएं तो तकरीबन 1 पाव दही बनता है, ये डाल दिया है। फिर इसको आपने अच्छे से पकाना है जब तक दही का पानी खुश्क ना हो जाए अच्छे से, क्योंकि हमने इसको अच्छी तरह से अभी भूनी लगानी है, जो है हमारा वो भी अच्छे से टेंडर हो जाए। देख सकते हैं, आपके सामने है। इसके बाद जो एक्स्ट्रा हमारा कुकिंग ऑयल आ रहा है, इसको हम साइड पे निकाल देंगे, ये आखिर में काम आएगा, आपको दिखाऊंगा। ठीक है, वीडियो आपने पूरी देखनी है। अगर एक बार यकीन करें आपने बना लिया तो रेस्टोरेंट जाने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद आपने इसमें पानी ऐड कर देना है। पानी जो ऐड करना है आपने अपने हिसाब से करना है, कितनी आपको ग्रेवी चाहिए उसी हिसाब से आपने पानी ऐड करना है, क्योंकि इसको हम 10-15 मिनट पकाएंगे। देख सकते हैं, ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। मुर्गी हमारी पहले से काफ़ी हद तक पक चुकी थी, अभी देख सकते हैं ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। मैंने अपने हिसाब से अभी 2 चम्मच मैंने आटा लिया है, जो घर में इस्तेमाल करते हैं, वो मैंने ऐड कर दिया है। ये ऐड करने के बाद कम से कम आपने 15-20 मिनट इसको दोबारा हल्की आंच पे पकाना है, क्योंकि हमारा जो आटा है वो भी अच्छे से पक जाए। देख सकते हैं, हमारा चिकन कुना गोश्त जो है वो पक चुका है, तैयार है, अच्छी सी देख सकते हैं ज़बरदस्त ग्रेवी बन चुकी है। अभी हमने जो कुकिंग ऑयल शुरू से निकाला था, इस टाइम आके हम इसके ऊपर वो ऐड करेंगे। एक्स्ट्रा से आपको तरी बनाने की, कुछ बनाने की ज़रूरत नहीं है। देख सकते हैं, वो मैंने ऐड कर दिया है। ये ऐड करने के बाद आप लीमू, अदरक, धनिया इसके ऊपर डालें। माशाल्लाह बहुत अच्छे से ये तैयार हो चुका है। दोस्तों, रेसिपी अच्छी लगी है, चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। मुझे दें इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।